जैसे ऐसे गुंडे को तो गला काट देना चाहिए। जैसे गुंडे इस लड़की को गलत जगह टच करने लगते हैं। जैसे दोनों गुंडे इस लड़की के साथ गलत हरकतें करने लगते हैं। जैसे दोनों गुंडे लड़की से बोलने लगते हैं चलो कहीं पे चले। जैसे वहाँ से लड़की चली जाती है। जैसे दोनों गुंडे उस लड़की के पीछा करने लगते हैं। तभी बगल में खड़ी लड़की उन गुंडों को पीछा करने लगती है। जैसे ही गुंडे लड़की का हाथ पकड़ते हैं तभी दूसरी लड़की बोलती है जाओ ना तुम इनके साथ। जैसे सब देख कर वहाँ के आसपास के लोग आ जाते हैं और वीडियो बनाने लगते हैं। इन गुंडों के साथ आगे कुछ ऐसा होता है जिसे देख के आपके होश उड़ जाएंगे। आगे जाने से पहले आप इस तिरंगे से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करो। इसके बाद लड़की इन गुंडों को पुलिस से पकड़वा देती है।